नमस्कार दोस्तों, अक्सर आपने कई बार बादलों में किसी न किसी चीज की आकृति बनते हुए जरूर देखा होगा। लेकिन दोस्तों, क्या कभी आपने बादलों में भारत का नक्शा बनते हुए देखा है? अगर नहीं देखा तो इस वीडियो में देखिए कैसे भारत का नक्शा बादलों के बीच में बना हुआ है, जो देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है, जिसे देखकर बार बार दिल से एक ही आवाज़ आती है, जय हिंद, भारत माता की जय। तो दोस्तों, आपकी इस वीडियो के बारे में क्या राय है, नीचे कमेंट करके हमें जरूर बताएं और साथ ही कमेंट बॉक्स में जय हिंद लिखना ना भूलें। और दोस्तों, साथ ही आपके और आपके पूरे परिवार को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं।